आज हम चैलेंज करने वाले हैं ग्लेशियर के इस ठंडे पानी में, एंड जो भी इस ठंडे पानी में एंड तक रुकेगा उसको मिलने वाले हैं पूरे के पूरे 1 लाख रुपए। लेकिन चलो पहले एक काम करते हैं, चैलेंज शुरू करने से पहले थोड़ी सी पेट पूजा कर लेते हैं। एंड आज के हमारे मेन्यू में है फ्राइड चिकन। यार लेकिन ये तो बहुत सारा है, अकेले तो मैं इसको खा नहीं पाऊंगा। आप तो कोई भी नो है पार्टी में, अकेले इतने सारे न कौन तक खाऊंगा, कोई नजर रहे ये बैठे। खैर हम लोग आराम से बैठ के अपनी मील को एंजॉय कर ही रहे होते हैं, तभी सडनली कोई पीछे से हमें आवाज देता है।